जान के नहीं करेंगे। ये देखें दोस्तों, ये अब वाज़ह नज़र आ रहा है आपको। ये देखें, टूट चुका है पंखा। ठीक है दोस्तों, जी प्यारे दोस्तों, अब ये ब्रास का पंखा है हमारे पास, सेकंड हैंड पड़ा हुआ है। ठीक है, भाई भी इधर बैठे हुए हैं। ये भाई बैठे हैं, जरा भाई जब अब ये इन भाई की मोटर है। दो दफा ये पंखा भाईजान ये इस तरह का लगवा चुके हैं। ठीक है ना, तो दोनों दफा ही टूट गया पंखा। ये तो भाई बड़े इसका सारा चलो दुकान पे जाते हैं, चेक करते हैं पहले पहले दाना उठा रही है सर। ओके हो गया, लगा लगा लगा, जल्दी कर। जी दोस्तों, मोटर मैं खोल के ले आया हूँ और इसके पंखे की आवाज आ रही है। ठीक है, और पानी भी कम उठा रही है। अब इसमें आवाज किस चीज की है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, ये वाला जो हेड है ना दोस्तों, ये हेड खोलेंगे और इसका सबसे पहले पंखा हम चेक करते हैं। जब पंखा चेक करते हैं कि पंखे में इसका जो अम्पेलर है जो पानी उठाता है वो तो नहीं खराब हो गया। अक्सर ये आजकल जो अम्पेलर आ रहे हैं दोस्तों, ये स्टील के आते हैं, पतरी के बने हुए हैं। ठीक है, पहले आते थे ठोस जो है ब्रास के अंदर। तो अभी इंशाल्लाह मोटर को खोल के चेक करते हैं। अक्सर ये जो है ना दो पीस हो जाते हैं, अलग अलग, आगे वाला हिस्सा अम्पेलर का अलग हो जाता है, पीछे वाला अलग, मतलब टूट जाता है। ठीक है, तो अभी इंशाल्लाह मोटर को खोलता हूँ और आपको चेक करवाता हूँ इसमें क्या मसला है। ठीक है जी, सबसे पहले हम खोलना क्या है, ये वाला हेड आगे वाला खोलना है जिसके अंदर अम्पेलर लगा हुआ है। जी प्यारे दोस्तों, अभी हमने ये चार नट खोलने हैं। थोड़ा करीब ला के दिखाओ बेटे। ये चार हमने नट खोलने हैं और इस हेड को ऊपर उठा लेना है। फिर नीचे पंखा लगा हुआ है और फिर इंशाल्लाह इसको चेक करते हैं कि इसके पंखे में मसला है, क्या मसला है। ठीक है, क्यों आवाज कर रही है। जी प्यारे दोस्तों, ये पंखा जो है ना वो टूट चुका है। थोड़ा सामने लाओ बेटे, यहाँ से दिखाओ। ये अंदर है, आपको एक क्रैक नजर आ रहा होगा इसके अंदर। सीधे कर बेटे, यहाँ पे करना, ऐसे ऐसे बेटे। जी प्यारे दोस्तों, ये पंखा जो है ये टूट चुका है। यहाँ पे एक क्रैक नजर आ रहा है आपको, इसके अंदर समझ आ रही है। अब पंखा मैं खोलता हूँ और आपको वाज़ह चेक करवाता हूँ फिर। ठीक है, जी प्यारे दोस्तों, यहाँ पे अगर देखेंगे तो मैंने ये पंखा खोल लिया है और ये देखें जी, ये क्रैक हो चुका है। ठीक है, ये समझ आ रहा है आपको। दिमाग नहीं आता, जान के नहीं करेंगे। ये देखें दोस्तों, ये अब वाज़ह नज़र आ रहा है आपको। ये देखें, टूट चुका है पंखा। ठीक है दोस्तों, यहाँ से भी आपको नज़र आ रहा होगा। अब ये दोस्तों पंखा टूट चुका है और अभी इंशाल्लाह इसमें पंखा जो है हम नया डालेंगे। और ये वाली जो सील थी, ये सील भी अब नहीं डलेगी। ठीक है, पंखे के इधर इस साइड पे लगी होती है। तो इंशाल्लाह पंखा लेके आते हैं और फिर इंशाल्लाह इसको डाल के आपको चला के प्रॉपर चेक करवाते हैं। ठीक है, वैसे अभी डायरेक्ट जो है मोटर में चलाता हूँ, आपको चेक करवाता हूँ।
लंबा क्यों हो गया? जी प्यारे दोस्तों, आपने इस मोटर को मैंने चलाया और आपने इसका जो साउंड था, जो आवाज़ थी वो सुनिए। मोटर बिल्कुल ठीक है हमारी, लेकिन सिर्फ क्या है कि पंखा टूट गया। तो पंखा इंशाल्लाह मंगवाते हैं नया और फिर इंशाल्लाह आपको लगा के प्रॉपर चेक करवाता हूँ भाई को, ठीक है जी प्यारे दोस्तों। अब ये ब्रास का पंखा है हमारे पास, सेकंड हैंड पड़ा हुआ है, ठीक है। भाई भी इधर बैठे हुए हैं, ये भाई बैठे हैं, जरा भाई जब अब ये इन भाई की मोटर है। 2 दफा ये पंखा भाईजान ये इस तरह का लगवा चुके हैं, ठीक है ना। तो दोनों दफा ही टूट गया पंखा। ये तो भाई बड़े परेशान हो गए इस वक्त, ठीक है। और ये पतरी वाला जो पंखा है ना दोस्तों, ये इसकी इतनी अच्छी लाइफ नहीं होती। पहले आता था ये चीज आती थी, ठीक है। ये ब्रास का पंखा है दोस्तों। अब मैंने भाई को कहा है कि ये पंखा मैं लगा के देता हूँ आपको, और जब भी टूटेगा ना ये वाला पंखा, मैं आपको फ्री चेंज करके दूंगा, कोई पैसे नहीं लूंगा, ठीक है भाई। तो अभी इंशाल्लाह हमने करना क्या दोस्तों, इसके अंदर यहाँ पे सील फिट करनी है और फिट करके इंशाल्लाह मोटर में फिट करते हैं पंखा प्रॉपर चला के भी। और भाई को इंशाल्लाह वहाँ पे पानी भी चेक करवाएंगे। तो आइए इंशाल्लाह सबसे पहले आप सील फिट करते हैं, ठीक है जी। थोड़ा करीब लाओ जरा काजल। प्यारे दोस्तों, ये वाली सील है, ठीक है। ये हमने लगानी है, यहाँ पे नज़र आ रही होगी आपको। तो थोड़ी सी पहले हमें क्या करना पड़ेगा, मैजिक जो है वो हमने लगानी है दोस्तों। जी प्यारे दोस्तों, अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जो सील है वो प्रॉपर फिक्स हो चुकी है, ठीक है। हमने मैजिक के साथ लगाई है। अगर यहाँ पे मैजिक नहीं लगाते तो अक्सर क्या होता है कि सील लीक होना शुरू हो जाती है बार बार, ठीक है। लेकिन फिटिंग करने से पहले सील आपने क्या करना है कि लाजमी जो है यहाँ पे मैजिक लगा लिया करें, ठीक है भाई। अभी हमने करना क्या है दोस्तों, और ये इसके अंदर पत्थर लगा हुआ है, ठीक है। इस पत्थर को भी हमने चेंज करना है। ये वाला पत्थर जो है हमने निकालना है पुराने वाला, और नया वाला पत्थर हम फिट करेंगे, ये वाला। ये देखिए ये वाला दोस्तों, ठीक है। जी प्यारे दोस्तों, इसकी पत्थर की 2 साइडें होती हैं, ये देख रहे हैं। ये चमक एक साइड पे चमक है इसकी, और दूसरी साइड पे ये सिंपल सादा होता है, ठीक है। चमक नहीं होती, लेकिन जो चमक वाली साइड होगी वो आपकी ऊपर की तरफ आएगी, ऐसे ऐसे लगेगी, ठीक है। ये चमक वाली साइड ऊपर होगी। तो अभी इंशाल्लाह सबसे पहले ये रबड़ लगानी है नीचे, और फिर हमने पत्थर लगाना है, ठीक है भाई। रबड़ की इस तरह साइड पे लगा के दोस्तों आपने इसको अच्छे से जो है ना मैजिक को लगा लेना है, ये इस तरीके से, कहीं से रबड़ जो है रह ना जाए। अच्छे से लगा के
लो जी प्यारे दोस्तों, रबड़ फिट हो गई मैजिक के साथ। और अब इंशाल्लाह थोड़ी सी और मैजिक यहाँ पे बनाते हैं, क्योंकि अभी पत्थर को लगानी है। दोस्तों इस चमक वाली साइड पे आपने ग्रीस लगा लेनी है कि इसके ऊपर मैजिक ना लगे, ठीक है। ये इस तरीके से, ये देखिए जी, ये ग्रीस लगा लिया हमने। अब इसको इस तरीके से मैजिक लगाते हैं। अब हमने इसको उसी तरीके बिठाना है। ये देखो, 2 पेचकस रख के ऐसे साइडों से इसको नीचे की तरफ पुश करेंगे। ये देखिए, मेरी तरफ जी प्यारे दोस्तों, अल्हम्दुलिल्लाह हमारा पत्थर भी लग चुका है और मैजिक के साथ प्रॉपर लगा दिया है, ठीक है। अब इस तरह ये होगा कि लीकेज के चांसेस जो है वो नहीं होंगे, ठीक है। लीक के चांस बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगे। और ये जो तरीका मैंने बताया, इसी तरीके से इंशाल्लाह आपने पत्थर वगैरह या सील वगैरह लगानी है मैजिक के साथ, जब भी लगानी है सील, ठीक है। एक चीज़ और, ये सील में अब यहाँ पे चेक करनी, किस तरीके से चेक करनी है कि ये काम कर रही है या नहीं कर रही, कि यहाँ पे लीक तो नहीं है, ठीक है। तो इसका तरीकाकार ये होता है, इस तरह लब लगानी है अंगूठे के ऊपर और इस साइड नट वाली साइड पे रख के ना ऐसे, और इधर से आपने सक करना है। अगर दोस्तों सक करने से आपका मुंह इसके ऊपर चिपक जाता है तो समझ लें सील आपकी बिल्कुल परफेक्ट काम कर रही है, ठीक है, लीकेज नहीं है। समझ आ गई भाई। ये भी एक तरीका होता है यहाँ पे सील चेक करने का। जब लगेगी पानी डलेगा वो बात का मसला है, लेकिन यहाँ पे सील लीकेज इस तरीके से चेक होती है। समझ आ गई भाई। जी प्यारे दोस्तों, इस तरीके से आपने इसको साफ कर लेना है। जो ग्रीस हमने लगाई थी, थोड़ा करीब ला के दिखा भाई। ये देखिए दोस्तों, ठीक है, साफ हो चुका है बिल्कुल, अब नीट क्लीन। अब हमने क्या करना है दोस्तों, प्यारे दोस्तों एक स्लीप ले लेनी है और ये जो नीचे पत्थर लगा हुआ, पत्थर से लेकर इस कॉलर तक, आगे जरा चेक करवाया, ये नीचे जो हमने पत्थर लगाया ना व्हाइट कलर का, इसके ऊपर रख के इस कॉलर तक आनी चाहिए, जहाँ पे अम्पेलर आके बैठेगा, रुकेगा, ठीक है। इस तक आपने निशान लगा लेना है, ठीक है। ये देखिए जी, ये प्यारे दोस्तों इस तरीके रख लेना है अपने स्लीप को और इस कलर के मुताबिक जो है ना निशान लगाना है। ये निशान लग गया मार्कर के साथ दोस्तों। अब आपने इसी निशान को किधर लेके जाना है, ये देखिए, ये पतरी एक अंदर नज़र आ रही होगी, इसके अंदर सील के अंदर आपको इस पतरी से ऊपर एक कॉलर बनी हुई ब्लैक वाली, इस तक ये निशान आना चाहिए। ये देखिए जी, ये अल्हम्दुलिल्लाह निशान हमारा वहाँ तक आ रहा है, ठीक है। नज़र आ गया दोस्तों, नज़र आ रहा है भाई, करीब करके और जूम चेक करवा दे, नज़र आ गया। हाँ अब मेरी तरफ अब दोस्तों ये असल तरीकाकार है, 1 ईयर के साथ चेक होता है। 1 ईयर होता है गेज, उससे हो जाती, मिलीमीटर में गेज करते हैं। अब ये जो
मैंने ऊपर ये दबाव छोड़ा ना, 3 मिलीमीटर दबाव होना चाहिए। 3 मिलीमीटर अगर आपका दबाव है ना, ना तो मोटर आपकी जाम होगी, ना जल्दी सील खराब होगी, ना सील लीक होगी। समझ आ गई भाई? तो असल तरीका वो है। हमारे पास अब वर्नियर नहीं था, तो हमने इस सलीब के साथ जो है इसको प्रॉपर चेक किया है दबाव को, कितने मिली इसमें दबाव है। 3 मिली पूरा दबाव होना चाहिए, 4 मिली भी नहीं होना चाहिए, या 2 मिली भी नहीं। 2 मिली होगा तो लीक करेगी, अगर 4 मिली होगा तो क्या होगा, मोटर आपकी टाइट हो जाएगी। समझ आ गई भाई? तो अब इंशाल्लाह इसको थोड़ी सी ग्रीस लगाते हैं और फिट करते हैं पंखे को। ये देखिए, ये ग्रीस लगा दी। अब इंशाल्लाह जो है हमने इसको फिट करना है। फजल बेटे पीछे कर इसको। देखो थोड़ी सी हमने और मेहनत लगानी है, थोड़ी सी तो वो भी लगा देते हैं आगे। अब दोस्तों हमने सीला नहीं हम लगाना है। जी अल्हम्दुलिल्लाह, पंखा हमारा फिटिंग हो चुका है, प्रॉपर सील भी बैठ चुकी है, ठीक है। और इसका हमने एक पुराना जैन उतारा था, ये देखें जी, ये जैन हमने चेंज किया है, ये नया लगाया है। जरा दिखाना भाई, ये भाई नया जैन लगा दिया है, ठीक है। ये भी लाजमी चेंज किया करें, ठीक है। अब इसका हेड लगाते हुए लो जी प्यारे दोस्तों, अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ये हेड भी टाइट हो चुका है। और आपने जब पेज टाइट करने, आमने सामने रख के टाइट करने, ये ना हो कि एक साइड का ज़्यादा टाइट कर दें, एक का कम टाइट कर दें, तब भी लीकेज भी हो सकती है और ये कप भी ऊपर वाला टूट जाता होता है, ठीक है। ये फ्लंज होता है। समझ आ गई भाई? तो अब इंशाल्लाह इसके पीछे बैक पे पंखा लगाते हैं और फिर इंशाल्लाह इसको फिट करने के लिए निकलते हैं। फजल हल्का जी इसको चलाओ के ऊपर चेक करवा दे रहा। चलो जी अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों, हमारी मोटर इधर हो गई है, ठीक है। अब इंशाल्लाह इसके ये पीछे वाला कवर लगा के चलते हैं फिटिंग की तरफ, ठीक है भाई। चलो जी, कवर लगाओ। कौन सा लेकर मोटर बोले बात बोली अच्छा चलो सॉरी ठीक है पेट्रोल बोल उठा लिया, ओके हो गया।